डीप डिप्रेशन कराची से 200 किलोमीटर दूर, मूसलाधार बारिश का इम्कान। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने कहा है कि ये सिस्टम मगरिब और जनूब मगरिब की जानिब हरकत करता रहेगा। उनका कहना था कि डीप डिप्रेशन से सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाके मुतासर नहीं होंगे। कराची में आइंदा 24 घंटों के दौरान मूसलाधार बारिश होने का इम्कान है। सरदार सरफराज ने कहा कि कराची, सजावल, ठट्टा और बदीन में बारिश का इम्कान है। माहीगीरों को समंदर में जाने से मना किया गया है। शदीद दबाव इंतहाई सुस्त रवि से आगे बढ़ रहा है, जिसकी रफ्तार 3 से 5 किलोमीटर के दरमियान है। आइंदा चंद घंटों में बहीरा अरब पहुंच जाएगा। सरदार सरफराज ने कहा है कि तूफान बनने के बाद बलूचिस्तान के करीब से गुजरता ओमान की जानिब बढ़ेगा। कराची समेत देही सिंध के साहिली इलाकों को कोई खतरा नहीं है।